हे गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका जय फॉर टेक की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं रेडमी ईयरफोन्स की क्विक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। यहाँ पे दोस्तों इसका पैकेज मेरे को अभी आया था अमेज़ोन से, कल ऑर्डर किया था और आज आ गया था, तो इसलिए फटाफट से वीडियो बना दी आपके लिए। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग से ईयरफोन्स है ये, 400 रुपये के ब्रैकेट में आते हैं एंड ये रियलमी के जो बड्स क्लासिक है उनको टक्कर देने के लिए रेडमी ने लॉन्च किए हैं। काफ़ी सही से हैं ये, और अनबॉक्सिंग तो मैं इसकी कर चुका हूँ आपके लिए। वीडियो आगे आप देखोगे, अनबॉक्सिंग वीडियो शूट कर चुका हूँ मैं, उसका एडिट वगैरह करना है अभी, तो सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। अनबॉक्सिंग एंड साथ साथ रिव्यू भी दूंगा इसका। तो कैसे लगे मुझे इसके ईयरफोन्स, कैसी लगी इसकी क्वालिटी एंड साउंड क्वालिटी वगैरह कैसे है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो के अंत तक देखते रहिए। अगर आप इस ईयरफोन को लेने ही सोच रहे हैं या फिर आपने इसको ऑर्डर किया और आपको डाउट है कि कैसे होंगे, आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को दोस्तों, अगर आपको पसंद दिया है सब्सक्राइब कर लिया हमारे चैनल को। ऐसी वीडियोस आपके लिए आती रहती है। और फिलहाल इस वीडियो शुरू करते हैं, एंड तक जरूर देखिए इस वीडियो को। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा अमेज़ोन का पैकेज यहाँ पे आ चुका है, जिस पे हमने सैनिटाइज़र मार चुके हैं। तो यहाँ पे फ़िलहाल हम अपने नेल कटर वाली अनबॉक्सिंग से चालू करते हैं इसको, एंड देखते हैं कि अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है। फ़िलहाल इस पैकेट को ओपन करके हमारे सामने जो है ये बिल है, एक हमारा इन्वॉइस, और साथ ही साथ ये हैं ईयरफोन्स। तो काफ़ी कॉम्पैक्ट सा बॉक्स है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसकी कुछ डिटेल्स मैंशनड है बॉक्स के ऊपर ही, साथ में ईयरफोन्स की एक फ़ोटो भी मैंशन की गई है। तो यहाँ पर ये सब कुछ इस तरह है। पीछे की साइड आपको कुछ डिटेल्स और मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स वगैरह दी गई है। साथ ही साथ ऊपर आपको प्राइस मेंशन है 599 रुपीज़, लेकिन ये आता है 399 रुपीज़ का। अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या मी.com से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। आप इसकी सील ब्रेक करके हम इसको देख लेते हैं अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ पे जैसे ही दोस्तों बॉक्स को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद हमें कुछ यहाँ पे कुछ पैकेट्स मिलते हैं, और साथ ही साथ एक छोटी सी बिल्कुल डॉक्यूमेंटेशन गाइड मिल जाती है, जिसकी हमें पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। तो इसको भी फ़िलहाल हम साइड में रख देते हैं, एंड और देखते हैं नीचे जो छोटा पाउच है इसमें क्या है। तो ये जो बेसिकली यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा ईयरबड्स दिए गए हैं, जो कि हैं स्मॉल साइज़ का एंड लार्ज साइज़ का, यानी कि आपको मीडियम साइज़ के जो ईयरबड्स होंगे वो आपके ईयरफोन्स के अंदर लगे हुए होंगे पहले से ही। तो ये कुछ इस तरह से आपको मिल जाते हैं। अब दोस्तों ईयरफोन्स के पैकेट को ओपन कर लेते हैं। पैकेट को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ये ऑर्गेनाइज्ड दिए गए ईयरफोन्स, और पहली लुक यार काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रीमियम सी दे रहे हैं ये वाले ईयरफोन्स। पता नहीं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से लग रहे हैं। फ़िलहाल इससे प्लास्टिक से इन्होंने इसको केबल ऑर्गेनाइज़ की हुई है। साथ में आपको कोई केबल ऑर्गेनाइज़र नहीं मिलता है, तो इसको हटा देते हैं साइड में, और ये बेसिकली कुछ काम किया नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग से ईयरफोन्स लग रहे हैं, और इसका डिज़ाइन जो है वो बहुत प्रीमियम सा लग रहा है दोस्तों, चीप क्वालिटी का नहीं लग रहा है। एंड यहाँ पे आपको एल शेप कनेक्टर भी देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। हालाँकि मैग्नेटिक नहीं है ये, फिर भी ये जो ईयरफोन्स है काफ़ी सही लग रहे हैं। अब दोस्तों ये तो अनबॉक्सिंग हो गई, अब बात कर लेते हैं इसके रिव्यू की। यहाँ पे आपने अनबॉक्सिंग तो देख ही ली है इसकी, एंड काफ़ी सही सी मतलब पैकेज जो है इसका काफ़ी सही सा बना रखा है। बात करते हैं अभी ईयरफोन्स के रिव्यू की, तो मैंने इसको टेस्ट कर लिया है एंड काफ़ी सही से लगे मुझे। सबसे पहले बात कर लेते हैं हमें डिज़ाइन की। तो यहाँ पे जो वायर क्वालिटी है दोस्तों, वायर जो है यहाँ पे रबरिश दी है पूरी वायर, ऊपर वाली भी और नीचे वाली भी। तो नीचे वाली जो है तो थोड़ी थिकनेस ज़्यादा है उसकी, जो कि थोड़ी प्रोटेक्शन रखेगी, आपकी कटने से बचेगी। एंड जो ऊपर वाली वायर है जो ईयरफोन्स के साथ में लगी होती है वो जनरली पतली सी होती है, जैसा कि रियलमी बड्स क्लासिक में थी, लेकिन यहाँ पे इसमें भी हल्की सी थिकनेस आपको थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है, जो कि काफ़ी सही चल जाएगी आपकी ये वायर। एंड वायर की क्वालिटी मैं कहूँगा काफ़ी सही है इस प्राइस के हिसाब से। ब्रेडेड केबल आपको नहीं मिलती है यहाँ पे, लेकिन हाँ आपको नॉर्मल रबर वाली वायर मिल जाती है। तो अगर यहाँ पे ब्रेडेड केबल होती तो ज़्यादा बेटर होता, लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो इससे भी आपका काम चल जाएगा। बात करें दोस्तों, यहाँ पे एक बटन भी दिया गया है, सिंगल बटन, जिसपे थोड़ा सा टेक्सचर भी दिया गया है। तो ये वाला बटन आपको मदद करेगा प्ले पॉज करने में या फिर कॉल्स को अटेंड करने में। यहाँ पे आप वॉल्यूम्स अप डाउन नहीं कर पाएंगे। सिंगल बटन नेविगेशन दी गई है यहाँ पे भी। तो ये कुछ इस तरह की क्वालिटी है। बाकी क्वालिटी जो है वायर की मैं कहना चाहूँगा काफ़ी सही सी है, डिसेंट है, और मुझे काफ़ी सही लगी 400 रुपये के प्राइस के हिसाब से। एंड रियलमी बड्स क्लासिक से मुझे थोड़ी सी इसकी वायर ज़्यादा बेटर लग रही है, और थिकनेस वगैरह काफ़ी सही है इसकी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके कनेक्टर की। तो यहाँ पे आपको एल शेप कनेक्टर मिल जाता है यहाँ पे, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है, और इस पर रेडमी की ब्रांडिंग भी मेंशन्ड है। ये वाला कनेक्टर काफ़ी मदद कर देता है आपको जब आप होल्ड करते हैं लैंडस्केप में फ़ोन को, तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आती है। बैक साइड में आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो इस चीज़ का मुझे काफ़ी अच्छा लगा है कि यहाँ पे आपको एल शेप कनेक्टर दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसके ईयर प्लग्स की जो क्वालिटी है। तो ये दोस्तों ये काफ़ी अच्छी
चीज़ है कि यहाँ पे आपको एल्यूमिनियम बिल्ड मिला है यहाँ पे इस बार ये वाले जो ईयरफोन्स है। हालांकि यहाँ पे मैग्नेटिक नहीं है ये, लेकिन आपको एल्यूमिनियम बिल्ड मिला है यहाँ पे, तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है। एंड क्वालिटी आप देखें तो आपको चीप नहीं लगेंगे कहीं से भी, और काफ़ी प्रीमियम सी लुक दे देंगे आपको 400 रुपये के अंदर भी ये। तो ये मैं कहना चाहूँगा क्वालिटी, ओवरऑल क्वालिटी जो इस पूरी केबल और सब चीज़ की है इस वाले ईयरफोन्स की, वो काफ़ी ज़्यादा सही सी बना रखी है रेडमी ने। एंड मैं काफ़ी इंप्रेस हूँ इस वाली क्वालिटी से। साथ दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पे साउंड क्वालिटी वगैरह एंड कान में कैसे फिट होते हैं। तो सबसे पहले फिटिंग की बात कर लेते हैं। कान में दोस्तों काफ़ी सही फिट हो जाते हैं। यहाँ पे आपको सबसे बढ़िया बात ये है कि यहाँ पे कुशन्स मिल जाते हैं आपको, जो कि आपकी हेल्प करेंगे कि आपके कान में अच्छे से लगने में। यहाँ पे आपको Realme बड्स क्लासिक में नहीं मिल रहे थे, जो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट थी, या फिर कई लोगों को पसंद नहीं आ रही थी वो चीज़। तो यहाँ पे आपकी मिल जाएंगे दोनों 400 रुपये के अंदर। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी फिटिंग देखने को मिलेगी, कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। चाहे आप ऐसे रनिंग करें, चाहे आप जॉगिंग करें, तो कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। ये ज़्यादा आसानी से गिरने वाले नहीं है। तो भैया फिटिंग काफ़ी ज़्यादा सही है। आपको अगर आप ज़्यादा ही कुछ मूव कर लेंगे हेड को, तो वहाँ पे उन केसेस में आपको निकलते हुए दिखेंगे। कहीं यहाँ पे आप बेड पे अगर लेट के चला रहे हैं फ़ोन को, तो वहाँ पे कई बार आपको 1-2 बार मिस्टेक से ये निकलते हुए दिखेंगे आपको कान में। बाकी ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी सही है और फिटिंग भी काफ़ी सही है, मैं कहना चाहूँगा डे टू डे लाइफ में। साथ ही साथ दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे अब इसकी साउंड क्वालिटी की, जो कि है मेन पॉइंट। और दोस्तों यहाँ पे Xiaomi ने इसको मैं बताया है कि यहाँ पे आपको हाई रेजोल्यूशन ऑडियो का सपोर्ट मिला है, जो कि जैपनीज़ टेक्नोलॉजी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि Realme बड्स क्लासिक में हमें नहीं मिलता था। Realme बड्स क्लासिक में हमें जो बेस ड्राइवर है वो ज़्यादा बड़ा मिलता था 14.2 mm का, यहाँ पे आपको 10 mm का मिल रहा है, जो कि नॉर्मल वाला है। तो यहाँ पे कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। साथ ही साथ जो साउंड क्वालिटी है दोस्तों मैंने एक्सपीरियंस करी है, और वहाँ पे आपको अगर सबसे पहले नॉर्मल जो आप सॉन्ग्स वगैरह सुनते हैं या मूवी वगैरह देखते हैं, तो सबसे बढ़िया बात ये लगी कि वहाँ पे जो ऑडियो है एकदम वोकल्स जो है क्लियर हैं। अगर आप सॉन्ग सुनते हैं तो वहाँ पे हाइज एंड लोज काफ़ी सही से मेंटेन करता है ये, एंड आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है उसमें। आपको सारा कुछ पलेगा, बल्कि आपको सराउंड साउंड जैसा लगेगा, बिकॉज यहाँ पे जो आप कई बार गाने सुनते हैं तो लेफ़्ट टू राइट जो शिफ्टिंग होती है साउंड की, तो वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जो कि अच्छी चीज़ है इस चीज़ के लिए। एंड हाई रेजोल्यूशन जो ऑडियो का सपोर्ट है इसमें, वो काफ़ी सही दिया है Xiaomi ने। साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों बेस की बात कर लेते हो। यहाँ पे बेस जो है दोस्तों डिसेंट मिल जाता है, आपको लाउड नहीं मिलता है Realme बड्स क्लासिक की तरह, हाँ, लेकिन डिसेंट बेस आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो बेस के मामले में आपको, अगर आप हैवी बेस यूज़र है, अगर आपको हैवी बेस अच्छा लगता है अपने ईयरफोन्स में, तो ये वाले आप मत लीजिएगा। आप Realme बड्स क्लासिक के ऊपर पे जा सकते हैं, आपको ऊपर कार्ड मिल जाएगा, वहाँ पे आप हमारी वीडियो चेकआउट कर सकते हैं Realme बड्स क्लासिक की। यहाँ पे आपको बेस आपको डिसेंट मिल जाएगा और साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है मेरे हिसाब से साउंड क्वालिटी में भी इस वाले ईयरफोन्स में, क्योंकि काफ़ी सही से बना रखे हैं क्वालिटी वाइज, या फिर इसकी जो हाई रेजोल्यूशन ऑडियो सपोर्ट है और एल्यूमिनियम बिल्ड है, उस सभी को देख के आए तो 400 रुपये के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा सही से लग रहे हैं मुझे। बाकी आप बताइए मुझे कमेंट करके कि आपको कैसे लगे ये ओवरऑल ईयरफोन्स। काफ़ी सही से हैं, इसमें एल शेप कनेक्टर आपको मिल जाता है, साथ ही साथ एल्यूमिनियम बिल्ड मिल जाता है, वायर क्वालिटी डिसेंट मिल जाती है, एंड ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो ये सब चीज़ें आपको इस वाले ईयरफोन्स में मिल जाती है। कॉल आप अटेंड कर पाएंगे काफ़ी अच्छे से, इसमें जो माइक्रोफोन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से वर्क कर रहे हैं, एंड अगर आप सामने वाले को बोलते हैं कोई चीज़ तो वो उसको अच्छे से सुनाई देता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सब चीज़ें कुछ इस तरह है इस वाले ईयरफोन्स में, आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा पसंद आएगा। मैं एक इसकी ऑडियो क्लिप अटैच कर देता हूँ जिससे कि आपको बेटर आइडिया लगे इसके। दोस्तों ये जो आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है ये वाली वॉइस हो रही है इस वाले ईयरफोन्स से, तो यहाँ पे आपको देखने को पता चल जाएगा कि कैसी साउंड क्वालिटी है इसकी। अगर आप माइक्रोफोन से बात करते हैं, किसी के कॉल्स वगैरह अटेंड करते हैं, वैसे अगर आप कॉल्स वगैरह करें तो आपको काफ़ी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बहुत बढ़िया तरीके से आप कॉल्स अटेंड कर पाएंगे लॉन्ग टाइम के लिए, क्योंकि यहाँ पे कुशनिंग आपको रबड़ वाली मिल जाती है। बाकी आपको पता ही चल गया इसकी साउंड क्वालिटी का माइक्रोफोन से। तो दोस्तों बस यही था इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी हुई इन ईयरफोन्स की। आई होप कि आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे इन ईयरफोन्स के बारे में। आप बताइए कमेंट करके आपको कैसे लगे ईयरफोन्स, और क्या आप इन ईयरफोन्स को लेने वाले हैं या फिर आपने ऑर्डर कर दिया पहले ही। अगर आपको इनको चेकआउट करना है, आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आपको कमेंट सेक्शन में पिन्ड कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं इस वाले ईयरफोन्स को जाके। बस यही था इस वीडियो में दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक जरूर कर दीजिएगा इस वीडियो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपके लिए हम लेके आते रहते हैं। फिलहाल इतने वीडियो में धन्यवाद आपको। अगर आपको कोई भी कंपैरिजन चाहिए होगा, इसका Realme बड्स 2 है अभी मेरे पास, तो उससे आपको अगर कंपैरिजन चाहिए तो आप बता सकते हैं कमेंट्स में। फिलहाल दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में जल्दी। टिल देन बाय।